तो आज हम बनाएंगे पकौड़े। तो मैं गोभी काट ली मोटा मोटा, गर्म पानी में बॉईल कर ले रही हूँ। फिर थोड़ा सा बेसन ले लेना है, 1 कटोरी। ब्लैक पेपर डाला है मैंने, धनिया पाउडर, रेड चिली पाउडर डालेंगे। चावल का आटा ले लिया, इससे क्रिस्पी बनते हैं। थोड़ा अजवाइन ले लेना है, इससे अच्छा डाइजेशन होगा। कस्तूरी मेथी ली है मैंने, स्वाद अनुसार नमक, मिर्ची पाउडर लिया है तीखे के लिए। अच्छे से गोल बनाएंगे, थोड़ा गाढ़ा, तो कोटिंग करेंगे। धीरे करके डिप करके इसमें डालेंगे ऑयल में। अच्छे बनते हैं क्रिस्पी चावल के आटे से। तो आप लोग भी ट्राई करना। एंजॉय।